Good evening. A very warm welcome to all of you who have come for the Sunday talk today, and wish you all a very happy Navratri this year. Thanks for making up your time and coming to attend this event. Very thankful to all of you. So last 4 days, there have been Navratri celebrities and festivities all across, right? Not just Telangana, the entire nation is celebrating it. And we have different versions of its celebration in different states. But it has made the entire atmosphere pretty peaceful. Happiness full of colors and joy. And most of all, a very pure environment across, right? So, for the Sunday talk as well, we'll continue the festivities. So, today our program starts with a talk. The topic for today being Empower Self, Empower the Self with Divine Powers. So, the talk is aimed at giving a better significant and a more justified approach of how you celebrate Navratri festival. Followed by, we'll have the Devi Darshan, we'll have a grand aarti. And we'll also have Bathukamma and Kerba festivities. So again, welcome to all of you for the Sunday talk, Navratri special tonight. So may I know how many of you have come for the first time to Shantisvara premises? So a special welcome to our first time guests today evening. So just for your awareness, so Brahmakumaris is a world-renowned socio-spiritual organization, and it's aimed at making a better society and better people via meditation and divine wisdom. So it's just for the betterment of the society. We want a more beautiful society to stay in. And the premise is Shanti Sarovar. This is the second largest South India's retreat center. We are very, very fortunate to have it in Hyderabad in a very accessible locality. And we hold regular workshops, retreats, meditation sessions, different types of the programs happen here. And the environment of this premises is an added charm. If you spend some time here, you'll understand that. It has divine as well as Mother Nature presence all together. So again, first time our visitors, welcome again to Shanti Sarovar and Sunday Talk. So now delaying further, I would like to introduce our speaker for today. So it's Sister Vasanta, a very familiar face at Shanti Sarovar. She is our senior Rajyoga faculty for Brahmakumaris and a very active member at Shanti Sarovar. She's involved in most of the activities, programs which we hold at Shanti Sarovar. So to introduce, Sister Vasanta has been practicing Rajyoga meditation since her childhood. And on her education level, she completed her MA MPhil in English Literature. Went on to be a lecturer in various education institutes, and then surrendered her life for the betterment of the, how you say, the society services at Brahmakumaris. For 5 years, she served in West Indies and South America, and she also received 2 prestigious awards there as a peace ambassador. Post that, she's been here in Shanti Sarovar, and she's also visited many countries like Australia, and Singapore, or Southeast Asia, Malaysia, and UAE for different programs and spreading the knowledge of Brahmakumaris as well as from Rajyoga meditation. So with a lot of applause, let's welcome Sister Vasanta. Can we have 3 omkars in the beginning? Okay. Sit quietly and flat feet on the ground. Back straight. Take a deep breath in. Releasing the breath. Start omkar.
ओम शांति। स्पेशल वेलकम टू यू ऑल टू दिस पीसफुल एंड सेरेन प्लेस, प्योर प्लेस। यू ऑल फील द वाइब्रेशंस ऑफ पीस हियर। एवरी डे एवरी वीक यू कम हियर टू एंजॉय द वाइब्रेशंस हियर। And especially today being outside, you are feeling more enthusiastic, yes? And it is more happening inside also. It's not only outside, but happening inside also. You all feel that? You all feel that? Right? So when we are with Mother Nature, then automatically we are connecting with each and every element of the nature. And we feel so serene, peaceful inside, right? So these 4 days being very special in everyone's life, and this festivity brings lot of joy. You all experiencing joy in your life? Usually weekend mana hai joy hai birthon ko. And especially वीकेंड में फेस्टिवल है तो डबल जॉय। एंड कमिंग टू शांति सरोवर अनलिमिटेड जॉय। अनलिमिटेड जॉय। सो आई एम सीइंग न्यू ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आल्सो टुडे। सो संडे इवनिंग टॉक वन ऑफ द रेगुलर फीचर ऑफ शांति सरोवर। सो टुडे बीइंग द फेस्टिवल हियर एंड वी आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ very powerful, I don't say deity, but power herself, to feel that power within our own selves. So every year we are doing this festival. Is there anything new you all are doing this year? Anything new this year, or only 9 days Navratri and 10th day Dashara finished? Anything new you all are performing this year? Anyone? Okay. What you do in this 10 days? You all celebrate, right? So what do you do in these 10 days? बोलिए क्या करते हैं 10 दिन? हाँ जी, फास्ट करते हैं, उपवास करते हैं और जागरण करते हैं। और क्या करते हैं? पूजा, आराधना, अर्चना, जप करना, तप करना, व्रत रखना, नियम रखना, पवित्रता का व्रत रखना। गृहस्थ में है तो पवित्रता का व्रत रखते हैं, उपवास करते हैं, या तो सात्विक खाना खाते हैं, कुछ अपवित्रता टच ना हो, राइट? पूरा मकसद अपवित्रता टच ना हो, राइट? सो यू वी ऑल आर डूइंग दिस सिंस एजेस, एंड एवरी टाइम वी आस्क व्हाई वी ऑल आर सेलिब्रेटिंग दिस। हमारे पूर्वजों ने किया, हमारे बड़ों ने किया, इसलिए हम भी कर रहे हैं। तो हर एक जनरेशन वही बोल रहे हैं कि हमारे बड़ों ने किया, इसलिए हम भी कर रहे हैं। तो ऐसे ही आगे लेते जाते रहेंगे, है ना? बस इतने में ही खुश होना। इट ओनली दिस वी फील हैप्पी एंड कंटेंटेड। हाँ, हो गया 10 days फेस्टिवल। Or anything we need to learn from these 10 days. Hai na? So our perspective, our seeing the things or understanding the things must be bit different from what we have been doing all these years. Kyunki har saal wahi kar rahe hai, to wahi milega. If I want something else, something new or extra, what I have to do? I have to do something extra,
देन ओनली आई विल गेट एक्स्ट्रा बेनिफिट. तो वो बात आज हम देखते हैं. वैसे तो फेस्टिविटीज का ये सब तो सभी करते ही है, जानते ही है, लेकिन फ्यू थिंग्स विच वी नीड टू अंडरस्टैंड, विच वी नीड टू फॉलो, वो ही हम आज सुनने वाले हैं. तो नवरात्रि, नव अहोरात्रि, नाइन ग्रेट नाइट्स. तो नाइट का क्या महत्व है? व्हाई वी सेलिब्रेट नवरात्रि नॉट नव दिन? रात्रि का महत्व है. एंड देर इज सो मच सिग्निफिकेंस फॉर शिवरात्रि. दिवाली का रात को भी हम मनाते हैं, होलिका दहन भी मनाते हैं रात को. तो व्हाई वी सेलिब्रेट इन द नाइट? फ्यू फेस्टिवल्स वी सेलिब्रेट इन द डे एंड फिनिश, एंड रात को खुशी से बस हो गया. लेकिन कुछ फेस्टिवल्स ओनली नाइट वी सेलिब्रेट मेनली, लाइक नवरात्रि. तो व्हाट इज द सिग्निफिकेंस फॉर रात्र? नाम में ही है कि नव अहो रात्रि, नाइन ग्रेट नाइट्स. तो वही हम आज जाने वाले हैं. एंड इंडिया इज, भारत इज सच ए कंट्री, वी हैव रीजन फॉर एवरीथिंग व्हाट वी डू. इट्स नॉट जस्ट डे वाइज वी सेलिब्रेट एंड फिनिश्ड. 31st December is All Year's Eve, right? Or New Year beginning, that is fixed. Or Christmas है, या कुछ festivals ऐसा है कि only we celebrate based on the date. But what we celebrate here has lot of meaning, reason for every single thing. वैसा देखा जाए तो we celebrate four Navratris every year. And two Navratris are Gupta Navratris, which we don't know, which we don't celebrate. Why we celebrate? Because of the solar system. जैसे earth and solar, sun का connection है, दोनों का rotation चल रहा है, उस हिसाब से four Navratris we have. But two Navratris we celebrate very actively. Two are called Gupta Navratris. तो उसमें एक है चैत्र नवरात्रि, जो कब मनाते? चैत्र नवरात्रि कब मनाते? मार्च में, जब हाँ उगादि सेलिब्रेट करते हैं, उगादि टिल रामनवमी, नाइन डेज. सो दैट इज चैत्र नवरात्रि, विच आर वेरी मच इम्पोर्टेंट बिकॉज ऑफ द एक्चुअली चेंज ऑफ द वेदर. सोलर सिस्टम जब भी चेंज हो रहा है, वो बेस्ड ऑन द वेदर वे सेलिब्रेट द फेस्टिवल्स. तो जब वो ठंडी से गर्मी में शुरू होता है, दैट इज मार्च, दैट इज चैत्र नवरात्रि वे सेलिब्रेट. एंड ठीक 6 मास के बाद हम अभी सेलिब्रेट कर रहे हैं शरद नवरात्रि और शारदा नवरात्रि, कुछ लोग कहते हैं. दिस इज अश्विन मास, हिंदी में अश्विन मास बोलते हैं, तेलुगु में आश्वयुज मासम. तो अश्विन मास में जब 9 दिन शुरुआत के हैं, उसको हम कहते हैं देवी नवरात्रि. तो देवी उपासकों के लिए और जो भगत है देवी के, जो शक्ति के उपासक है, उन लोगों के लिए ये 9 दिन बहुत बहुत स्पेशल है. क्योंकि द वाइब्रेशंस, द एटमॉस्फेयर इटसेल्फ इज फिल्ड विद लॉट ऑफ पावर, डिवाइन एनर्जी. वो एनर्जी कैसे शुरू हो रहा है? वो एनर्जी कौन क्रिएट कर रहे हैं? वो वाइब्रेशंस कौन क्रिएट कर रहे हैं? सो वन थिंग इज बिकॉज ऑफ द सोलर एनर्जी, व्हेन द वेदर चेंजेस, राइट, दैट इज देयर. But when this is happening, cosmic energy is created. When we absorb that cosmic energy, that has to move forward. In science also it is said, energy either moves upward or moves downwards. If it is used in downward position, that is negativity.
इफ एनर्जी जनरेशन जो हो रहा है उसको अपवर्ड लेके जा रहे हैं, उससे पॉजिटिविटी डिवाइन एनर्जी, हम जो भी अभी कर रहे हैं द रिचुअल्स या वॉट एवर वी आर परफॉर्मिंग थ्रू दैट एंड एक्चुअली वॉट वी आर परफॉर्मिंग होल डे एंड वॉट अवर स्टेट ऑफ माइंड ऑल्सो क्रिएट्स दैट एनर्जी एंड अभी पूरी शक्ति जो है कॉस्मिक एनर्जी ऑलरेडी बहुत पावरफुल है, उसके साथ साथ हम जो कर रहे हैं ना उससे भी एनर्जी बहुत पॉजिटिव एंड स्पेशल बन रहा, इसीलिए दिस टाइम इज वेरी वेरी ऑस्पिशियस वेरी स्पेशल एंड ऐसा टाइम है वट एवर वी थिंक वी वॉन्ट टू डू द यूनिवर्स इज वेरी ईजिली गिविंग यू दैट पावर टू डू इट क्योंकि पावरफुल टाइम है। तो हम छोटी भी संकल्प करें या छोटा सा एक मेहनत या पुरुषार्थ करेंगे उसका रिटर्न बहुत ज्यादा मिलता है। नॉट द पॉइंट बिकॉज ऑफ द एनर्जी अराउंड, हम छोटा सा करें तो भी उसकी एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, हमारा जो फल मिलने वाला है दैट विल बी इन मल्टीट्यूड्स। इसीलिए टाइम को बहुत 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 स्पेशल टाइम माना गया है। और जो ये टाइम चेंज हो रहा है ना, तो इसमें क्या हो रहा है, हम आजकल देखेंगे तो लास्ट मंथ सिंस सितंबर और सो वेदर कंडीशन चेंज होते ही क्या हो रहा है ह्यूमन लाइफ्स में, हेल्थ अपसेट हो रहे हैं, बहुत सारे वायरल फीवर्स चल रहे हैं, टाइफाइड बोल रहे हैं, मलेरिया बोल रहे हैं, डेंगू बोल रहे हैं, ये सब हो रहा है, कोल्ड्स, एवरीवन गेटिंग लिटिल बिट नो, मेरा भी आज शाम से शुरू हो गया। तो इसका मतलब जो एनर्जी है वो चेंज हो रहा है, वो चेंज हो रहा है, तो उससे बचने के लिए हमारे लाइफ में हम कुछ करें ताकि आई विल बी सेफ फ्रॉम ऑल दिस थिंग्स टू कीप मी हेल्दी। ये जो रिचुअल्स रखा है ना हमारे पास, ये सब उसके लिए है। तो अभी मैंने पूछा व्हाट रिचुअल्स यू ऑल परफॉर्म इन दिस 9 days और 10 days, यू ऑल सेड फर्स्ट थिंग वाज फास्टिंग। व्हाई फास्टिंग, उपवास क्यों करना है? उपवास नॉट ओनली जस्ट फॉर द बॉडी, हाँ बॉडी के लिए भी आप कुछ नहीं दे रहे हैं, भोजन नहीं दे रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली अंदर की जो कचड़ा है वो इजीली बाहर निकलता है, डिटॉक्स हो जाता है। आप जब भी नेचुरोपैथी में जाते हैं तो फर्स्ट थिंग संस्कृत में कहते हैं ना लंकणम परम औषधम, दैट मींस आप कुछ नहीं खाएंगे, भोजन नहीं करेंगे या एक्स्ट्रा वर्क शरीर के लिए जो टाइम वो नहीं देंगे, तो ऑटोमेटिकली शरीर कौन से मोड में जाता है, रेस्ट मोड, रिपेयर मोड में जाता है। नहीं तो फुल टाइम आई एम गिविंग समथिंग और द अदर, देन ऑटोमेटिकली व्हाट हैपेंस, द बॉडी इज गेटिंग ऑल द एनर्जी टू डाइजेस्ट ओनली, है ना। इसीलिए हम उपवास करते हैं फिजिकल हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो, नॉट ओनली जस्ट भक्ति के हिसाब से, भक्ति में भी उसका मीनिंग है, मैं बताऊंगी। तो शरीर को स्वच्छ रखने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए उपवास किया जाता है। तो जितना अंदर पेट खाली है, अर्थात आई एम नॉट हैविंग एक्स्ट्रा जो हम खाते रहते हैं। अभी मैंने इधर भी देखा गुरुवार से भोग दे रहे थे, हाँ बहुत सारे सिस्टर्स ब्रदर्स से, सिस्टर ओनली फ्रूट दे दीजिए, जो भोग दिया प्रसाद दिया गुरुवार को जो मिलता है या जो रोज आने वालों को, मैंने बोला क्यों, फास्टिंग है, फ्रूट फास्ट है, तो वी आर डूइंग समथिंग रिपेयरिंग और डिटॉक्सिंग, रेस्ट मोड में जाता है।
Otherwise, the body is full time busy in digesting the food which I had all the time. तो उपवास का मतलब एक तो शरीर के लिए भी कर रहे हैं, दूसरा उसका मीनिंग है उपवास, अर्थात कहाँ रहना है, कहाँ वास करना है. हम तो शांति सरोवर में वास करते हैं, आप आपके घरों में वास कर रहे हैं, हाँ, लेकिन कहाँ पर वास करना है, वेयर डू वी हैव टू रिसाइड. सो इट इज ऊपर रहना है उपवास, अर्थात ऊपर रहने वालों के साथ वास करना. ऊपर रहने वाला कौन है? परमात्मा. हाँ, शिव निराकार को हम जब भी याद करते हैं तो ऊपर देखते हैं, कोई भी धर्म वाला हो सब ऊपर ही देख के बात करते हैं परमात्मा के लिए. तो ऊपर रहने वाले के साथ वास करना, अर्थात 365 डॉस जो है हम यही लोगों के साथ यही बातों में इन्हीं चीजों में फंसे हुए हैं. तो एटलीस्ट ये 10 डेज कीपिंग माय माइंड माय इंटेलेक्ट माय थॉट्स फीलिंग्स इमोशंस अवे फ्रॉम ऑल दिस नेगेटिविटी ऑल दिस मंडेन थिंग्स ऑल दिस रेस्पॉन्सिबिलिटीज यूजुअली विच वी आर डूइंग. तो वो वास है. और दूसरा है मेरे संकल्पों से उपवास करना. बहुत ज्यादा खाते हैं तो डिटॉक्स कर देते हैं, तो माइंड भी आज पोल्यूटेड है, टॉक्सिन से भरा है या नहीं? हाउ इज योअर माइंड? व्हाट इज द क्वालिटी ऑफ योअर माइंड? हैव यू एवर चेक? कभी देखते हैं अपने आप को, मेरा माइंड की स्थिति क्या है, क्या सोच रही हूं मैं, कैसे सोच रही हूं मेरे लिए या दूसरों के लिए, कैसे सोच रही हूं? हाँ, तो जैसा सोच रहेगा, हाउएवर आई थिंक दैट इज हाउ माय फीलिंग्स एंड इमोशंस वुड बी, है ना. जैसा मैं सोचूंगी वैसा ही मेरा इमोशंस एंड फीलिंग्स रहेगा. तो ऑटोमेटिकली इफ आई एम फीलिंग नेगेटिव, इफ आई एम फीलिंग ड्रेन्ड, इफ आई एम फीलिंग एंग्री, बहुत चिड़चिड़ापन है मेरे को, बहुत गुस्सा भी आ रहा है, हर छोटी चीज में मैं फ्लेयर अप हो जाती हूँ, या किसी को अभिमान की दृष्टि से या अपमान की दृष्टि से देख रही हूँ, दैट मीन्स माई माइंड इज फिल्ड विथ टॉक्सिन्स. इसीलिए द आउटकम इज लाइक दैट ओनली. तो अभी जब उपवास करते हैं, whatever days remained, please take care of your mind also. हम जो सोच चल रहे हैं हमारे अंदर, जो सोच मैं क्रिएट कर रही हूँ consciously, if I change the pattern of thinking, then automatically I feel light. जब कुछ नहीं खाते हैं तो physically you feel light. तो यहाँ भी unnecessary, negative, waste thoughts I don't consume. और आई डोंट क्रिएट, देन ऑटोमेटिकली क्या होता? ऑटोमेटिकली आई फील लाइट. आप जो करते हैं ना उसमें विदाउट बर्डन कर सकते हैं. और ये शक्ति भी कॉस्मिक एनर्जी ऐसी है, आपको और भी लाइट फील करा देते हैं. तो एक तो फिजिकली आप जो कर रहे हैं उपवास, अगर कर रहे हैं तो बहुत अच्छा, नहीं करते हैं तो और भी अच्छा. उसके साथ साथ आपके मन के जो स्थिति है, आपके माइंड की जो फीलिंग इमोशंस है, थॉट्स है, उसको टेक केयर करना एंड कॉन्स्टेंटली चेक व्हाट काइंड ऑफ और व्हाट क्वालिटी थॉट्स आई एम क्रिएटिंग एंड चेंजिंग दैट इज मेनली उपवास. और परमात्मा के साथ वास करना, अर्थात संकल्पों से परमात्मा के नजदीक रहना, वो सही रूप से उपवास है. और जो शक्ति आप क्रिएट कर रहे हैं, पूजा करते, अर्चना करते, आराधना करते, इससे भी जो है पॉजिटिव एनर्जी चल रहा है. और दूसरी बात, हम क्या करते हैं कि नवरात्र का स्पेशल, नॉर्थ इंडिया में तो स्पेशली गुजरात इस तरफ से जाएंगे तो, वेस्ट में जाएंगे तो गरबा, रास, दांडिया, ये सब चलता है. अभी इधर रहेंगे तेलंगाना में तो
बतकम्मा, राइट? ऑल 9 डेज बतकम्मा तो महालया पक्ष में अर्थात पितृपक्ष के समय श्राद्ध के जो अमावासी है लास्ट डे, दैट वाज वेनसडे, लास्ट वेनसडे, उसी दिन से शुरू हो गया बतकम्मा। तो क्यों ये 9 दिन हमको गरबा करना है या रास करना है, बतकम्मा करना है, क्यों करना है? कभी सोचा क्यों करना है? ये डांस फॉर्म्स बहुत सारे हैं, व्हाई वी हैव टू डांस? तो इसका एक बहुत अच्छा सा मीनिंग है, एक सीक्रेट है कि जो एनर्जी मेरे साथ क्रिएट हो रहे हैं मेरे अंदर, आई नीड टू यूज आउट दैट एनर्जी, आई नीड टू यूज आउट दैट एनर्जी इन वन वे और द अदर। इफ आई यूज इट इन द नेगेटिव वे, दैट इज व्हाट काम भोग, काम वासना। वो एनर्जी को कैसे यूज करें, क्योंकि पवित्रता का व्रत यूज कर रहे हैं हम, पवित्रता का व्रत फॉलो कर रहे हैं 10 दिन, तो वो एनर्जी को कैसे खर्च करें? शरीर में अक्यूमुलेट नहीं कर सकते, तो उसके लिए ही ये कुछ अच्छे गीतों के साथ, माँ के शब्दों के साथ या उनके भजन कीर्तन के साथ हम डांस कर रहे हैं। ये सीक्रेट है एक्चुअली, अंदर जो एनर्जी क्रिएट कर रहे हैं उसको यूज करने के लिए, क्योंकि बताया ना कॉस्मिक एनर्जी जो है बहुत डिवाइन एनर्जी चल रहा है, तो उसको अंदर जब ले रही हूं और मेरे साथ भी जो मैं कर रही हूं, पूजा आराधना उपवास या व्रत नियम जो भी रखा है, उससे भी पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट हो रहा है, उसको यूज आउट करने के लिए आई नीड टू यूज द फिजिकल बॉडी ऑल्सो टू यूज दैट एनर्जी। मैं एक बार संडे टॉक में ही एक बार बताई थी, आवर इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स, ब्रह्मा कुमारीज इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स इन माउंट अबू राजस्थान, बहुतों ने जाके भी आया है। तो एक जैन साध्विनी को हम बात कर रहे थे, क्योंकि नेक्स्ट टू ब्रह्मा कुमारीज इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स देर इज मंदिर, जैन मंदिर कॉल्ड दिलवाड़ा मंदिर। दिलवाड़ा मंदिर में जैन साध्विनी से सब बहुत है जो आते रहते हैं, उनके लिए बहुत हाईएस्ट तीर्थ स्थान है। तो आप जैन मुनियों को, साध्विनी को देखेंगे तो हाउ दे डू, बहुत मिनिमलिस्टिक अप्रोच में रहते हैं, दूसरा तो चप्पल भी नहीं पहनते हैं और चल के जाते हैं, मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इज ओनली बाय वॉक, नो अदर व्हीकल दे टेक। सो व्हेन इट वाज आस्क्ड टू हर, आप क्यों कभी कोई गाड़ी नहीं लेते हैं, व्हाई यू ऑलवेज वॉक हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स, तो उन्होंने वही बताया कि जब हम ये सब नियम पालन करते हैं, धारण करते हैं, तो शरीर के अंदर बहुत पॉजिटिव एनर्जी जागृत होती है, तो वो एनर्जी को कैसे भी खर्च करना है। तो जब चलते हैं, इसलिए इट इज सेड नो एक्सरसाइज, बेस्ट एक्सरसाइज इज वॉकिंग, है ना? जितना आप पैरों को यूज करते हैं उतना आप हेल्दी रहेंगे। रिसेंटली एक नेचुरोपैथी क्लिनिक में गए थे, तो उनका स्लोगन यही था कि पैर हिलाओ रोग भगाओ, पैर हिलाओ रोग भगाओ। तो पैर हिलाओ, नॉट ओनली जस्ट वॉकिंग, आप पैरों का एक्सरसाइज जितना करते रहेंगे उतने यू विल बी हेल्दी। तो चलते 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 क्या कर रहे हैं, दे आर यूजिंग आउट ऑल द एनर्जी विच इज अक्यूमुलेटेड इन द फिजिकल बॉडी। तो अभी व्हेन वी डू ऑल दिस डांस फॉर्म्स, दैट इज मेनली वी आर यूजिंग आउट दैट एनर्जी थ्रू द फिजिकल बॉडी, एंड दैट टाइम इज यूटिलाइज वेरी वेल बिकॉज यू आर डूइंग विद भक्ति, उसका भी आपका फल मिल जाएगा और उसके साथ साथ आपको हेल्थ भी मिल जाएगी, डबल बेनिफिट। तो इसीलिए इसी टाइम पर ये हम डांस फॉर्म्स प्रैक्टिस कर रहे हैं, राइट? और नेक्स्ट देवी आराधना उपासना जब करते हैं, सो हाउ वी आर शोन दैट डेटी,
देवी के बहुत सारे नाम दिए हैं, अम्बे माँ, दुर्गा माँ, शक्ति माँ, लक्ष्मी माँ, गौरी माँ, कात्यायनी, गायत्री, राइट। तो बहुत सारे नाम दिए हैं एंड हाथों में जो है आठ हाथ दिखाए हैं, आठ भुजाधारी, अष्ट भुजाधारी। इज देयर एनीवन विथ एट आर्म्स? हाँ, नहीं है ना। अगर एक्स्ट्रा वन आर्म ऑल्सो इज देयर, दे आर कंसिडर्ड एज फिजिकली हैंडीकैप्ड। एक फिंगर भी एक्स्ट्रा है तो फिजिकली हैंडीकैप्ड कहते हैं। फिर देवियों को तो आठ हाथ दिखाए हैं, उनको तो कोई नहीं कह रहे हैं। इसका मतलब एट आर्म्स सिंबलाइजेस एट पावर्स। कैसे दिखाना है शक्ति को? अभी जैसे साइन बोर्ड है, कोई खड़े होके नहीं बोलेंगे कि अब चढ़ाव है कहीं, या आपका स्पीड कितना होना चाहिए ट्रैफिक में, आपके व्हीकल का स्पीड वहां पर लिखा है 30, 14। वो देखते ही मेरा माइंड ट्यून हो जाता है, मेरे को इतने ही स्पीड में जाना है। इधर हजार्ड है, इधर हिल है, राइट, और इधर बेंड है। तो साइन लैंग्वेज हमको मालूम पड़ गया, वो साइन लैंग्वेज आने तक आपको ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं मिलता, है ना। रिटन एग्जाम में ये सब साइंस आपको पढ़ना ही है, तभी आपको ड्राइविंग लाइसेंस भी मिलता है। तो वो ड्राइविंग लाइसेंस के लिए हम देख के ये सब कर लिया कि समझ लिया कि दिस इज व्हाट आई एम डूइंग। तो देवियों का आठ जो भुजाएं हैं वो कैसे दिखाना है, मींस देवियों की जो आठ शक्तियां है, हाउ टू डिस्प्ले दैट एनर्जी, डिवाइन पावर। तो भक्ति में हमने बहुत सुंदर से आठ भुजाएं दिखाए हैं। आठ भुजाएं जो है शक्ति का जो प्रतीक हम देख रहे हैं, वो आत्मा की जो शक्तियां है, आठ शक्तियां, एट पावर्स, एट डिवाइन पावर्स, उसका प्रतीक आठ भुजाओं को दिखाया है। और शक्ति को हमेशा शिव शक्ति कहते हैं, शक्ति को हमेशा शिव के साथ ही जोड़ते हैं, अकेले नहीं बताते, शिव शक्ति। अर्थात शिव जो है परमात्मा निराकार, जो ऊपर वास करने वाला, उनकी जो शक्ति मेरे ऊपर पड़ रही है उससे मेरे एग्जिस्टेंस है। आई एम इनवोकिंग ऑल द डिवाइन एनर्जी विच आई एम रिसीविंग फ्रॉम द सुप्रीम। आई एम नॉट क्रिएटिंग दैट, इट इज देयर एंड आई एम रिसीविंग फ्रॉम द सुप्रीम। तो शिव और शक्ति दोनों के साथ, तो एक तो हम कहते हैं कि जो भी देवी देवताओं को, देवियों को स्पेशली ये नौ दिन दिखाए, कुमारियों की पूजा चलती है ना, हाँ? आठ दिन, ये नौ दिन कुमारियों की पूजा चलती है, अर्थात पवित्रता का पूजा कर रहे हैं। बड़े बड़े भी जो आप गृहस्थ में रहने वाले हैं, एज में भी बहुत बड़े हैं, वो भी जाके कुमारियों के पैर छूते हैं, उनके पैरों की पूजा करते हैं, हाँ, उनको कुछ गिफ्ट भी दे देते हैं, उनको बहुत मान रखते हैं कुमारियों को, है ना। तो इसका मतलब पवित्रता का सूचक है, दैट इज इनोसेंस। वो भी जो कन्या है, हाँ, बहुत यंग बालिका, उनका ही पूजा होती है ना, हाँ, सभी कुमारियों की नहीं होती है। अर्थात जो इनोसेंसी है, जो प्योरिटी है, उसको ही हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसको ही हाईएस्ट मान दे रहे हैं, इसीलिए कुमारी पूजा। तो देवियों को सभी को कुमारी के रूप में दिखाया, लेकिन बुलाते कैसे, बुलाते कैसे, माँ बुला रहे हैं, लक्ष्मी माँ, दुर्गा माँ, अम्बे माँ, कात्यायनी माँ, गायत्री माँ, है कुमारी लेकिन माँ बुला रहे हैं, कैसे, हाँ? तो कुमारी जब कहते हैं दैट इज पवित्रता का सूचक, माँ जब कहते हैं तो क्या सिंबलाइज करता है, माता मना,
माता बना क्या सिंबलाइज करता है जी? पावर, लव। पावर, लव, राइट। तो स्पेशली प्यार का सूचक है। माँ कहते ही प्यार, कुमारी कहते ही पवित्रता। जब शिव शक्ति कहते हैं तो शिव के साथ शक्ति भी आ गई। तो ये तीनों का संकेत पवित्रता भी है, शक्ति भी है और उसके साथ साथ प्यार भी है। इसलिए उनको, देवियों को बहुत मतलब जो आसन दिखाया या वाहन दिखाया, कौन से वाहन दिखाए हैं, कैसे वाहन दिखाए? हाँ, शेर है। हाँ, और क्या दिखाए? कहीं कहीं बाघ भी दिखाया है, शेर को भी दिखाया है। अर्थात शक्ति की स्वरूप भी है और कहीं कहीं पवित्रता का सूचक कमल फूल को भी दिखाया है, राइट। गाय को भी दिखाया या मोर को दिखाया। तो पवित्रता के सूचक के लिए ये सब दिखाया, लेकिन साथ साथ वाइल्ड एनिमल्स दिखाया। अर्थात अपने अंदर की जो आसुरी प्रवृत्तियां है, राइट, डेविलिश ट्रेट्स जो है, डेविलिश पर्सनालिटी जो है, उसको मेरे कंट्रोल में रखना है। सिर्फ देवी की उपासना आराधना नहीं करना, मैं एक देवी बन जाऊं, कभी सोचा था? कभी सोचा? सिर्फ पूजा करूं, आरती करूं या उनकी महिमा करूं, भक्ति करूं? नो। इफ आई बिकम अ डेटी, इफ आई बी अ डिवाइन पावर, कैसे मेरी जीवन होगी? मैं ही एक ऐसी शक्ति, ऐसी दिव्यता भरी शक्ति कि मेरा भी पूजा आराधना हो, ऐसा मेरा पर्सनालिटी बने। मन, वचन, कर्म जो भी है मेरा, ऐसा हो जाए कि वो एनर्जी, वो पावर मेरे अंदर भी इतना हो कि मैं दूसरों को दे सकूं। तो जो भी दिखाए वाहन के रूप में, वैसे तो वाहन कोई नहीं होता, कोई ऐसा नहीं बैठा होगा सभी के लिए। अभी हमारा गाड़ी बहुत अच्छा होना चाहिए, टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, बहुत अच्छे होने चाहिए। कभी कोई सोचता है मेरा वाहन जो शेर बन जाए, शेर रहे? हा? तो फिजिकल वाहन की बात नहीं है, ये है कि अपने अंदर की जो मनोस्थितियां, प्रवृत्तियां है, नेगेटिव है उसको, या बहुत वाइल्ड है उसको मेरे हाथ में रखे। मेरे मन की जो स्थिति नेगेटिविटी में जो जा रही है उसको मेरे कंट्रोल में रखना, राइट। और पूजा के समय हर बार कलश स्थापना से शुरू करते हैं, राइट। कलश स्थापना करते हैं, कलश का मतलब क्या है? एक तो दीपाराधना करते हैं, अखंड दीप इधर भी रखे हैं, अखंड दीप, और उसके साथ साथ कुछ बीज भी बोया है, वो 10 दिन में इतना साइज का हो जाता है, एक एक एरिया में एक एक रहता है, तो वो भी रखा है, अखंड दीपाराधना भी है। तो कलश स्थापना और अखंड दीप क्यों? कलश स्थापना से ही शुरू होता है फेस्टिवल। तो कलश कौन सा है, किसकी स्थापना करनी है? तो परमात्मा कहते हैं आपका बुद्धि जो है ना, वो एक कलश के समान है। बुद्धि को कहां दिखाया? सर के अंदर। सर किस रूप से है? फिजिकली भी देखा जाए तो एक कलश के रूप में। तो परमात्मा निराकार शिव जब रात के समय, अर्थात कलयुग के अज्ञान रात में जब इस सृष्टि पर आते हैं, तो फर्स्ट सभी को क्या देते हैं? ज्ञान का प्रकाश देते हैं। ज्ञान को हमेशा क्या कहते हैं? सोजरा। अज्ञान को हमेशा अंधियारा कहते हैं। ज्ञान को हमेशा
सोजरा, उजाला, लाइट, इसका मतलब अज्ञान से निकलने के लिए रात को इसीलिए सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैंने पहले शुरुआत में पूछा ना, व्हाई वी सेलिब्रेट इन द नाइट रादर देन डे। सो व्हाई? बिकॉज परमात्मा ये कलयुग के रात में, अज्ञानमय रात में आते हैं उजाले में ले जाने के लिए, लाइट में ले जाने के लिए। तो लाइट में ले जाना इसका मतलब फिजिकल डे एंड नाइट तो रोज चल रहा है? नहीं। जब ज्ञान जब बैठा है बुद्धि में, तब मेरी जो कर्म है ना उसमें दिव्यता आएगी। जब अंधियारे में है, डार्कनेस में है, तो ऑटोमेटिकली मेरे सोचने की तरीका, मेरे बोलने का तरीका या मेरे कर्म करने की तरीका सब नेगेटिव है, क्योंकि आई एम इन डार्कनेस। तो व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू गो इन द लाइट, दैट मींस आई विल चेंज। तो लाइट कहां पर आएगी? लाइट कहां पर लाना है? तो परमात्मा ज्ञान का जो सोच रहा है, उजाला है, वो देते हैं। ज्ञान कहां पर रखना है? अपनी बुद्धि में रखनी है। बुद्धि को इतना अच्छा पात्र, शुद्ध पात्र बनाना है कि वो ज्ञान खाली ना हो जाए, बह ना जाए, बाहर ना आ जाए। कोई छेद होगा किसी भी कलश को तो टिकेगा अंदर जो माल डाले हैं आप? नहीं। तो बुद्धि को भी इतना स्वच्छ, इतना शुद्ध बनाओ परमात्मा के ज्ञान से कि वो बुद्धि में ज्ञान आए, ज्ञान से मेरे परिवर्तन आए। किसमें? सोच में, बोल में, कर्म में, या मेरे संबंध संपर्क में, या मैं जो देख रही हूं उसके नजरिया में, जो कर रही हूं मेरे एक्शंस में चेंज आए, उसका प्रतीक है कलश स्थापना। तो कलश में सिर्फ अमृत ही नहीं डालना, जल नहीं डालना, लेकिन उसके साथ साथ जो अच्छा ज्ञान परमात्मा दे रहा है उसको स्थापन करना, फर्स्ट स्टेप ऑफ नवरात्रि, ज्ञान लाना। फिर अखंड दीप खंडित ना हो जाए, राइट? रात और दिन जलता ही रहे, अर्थात आत्मा का तो जो दिया है वो कभी बुझे नहीं। आत्मा का जो दिया है वो जो अज्ञान है ना, अज्ञान में बहुत सारे नेगेटिविटीज भी आ जाएंगे, तो उससे बुझ ना जाए। उसके लिए मेरे मन को, मेरे बुद्धि को हमेशा ज्ञान से सुसज्जित रखना और यूज करते रहना, ताकि जो दिया है वो अखंड रहे। मैं जो सोचती हूँ ये 10 दिन क्रोध नहीं करना है, ये 10 दिन मैं बुरे शब्द नहीं बोलना है, गंदे शब्द नहीं बोलूं, ये 10 दिन मैं नॉनवेज नहीं खाऊं, ये 10 दिन मेरे मुख से ऐसे बोल नहीं निकले, ये 10 दिन मैं बच्चों के ऊपर हाथ ना चलाए, ये 10 दिन मेरा मन को शांत रखो। कभी ये उपवास, ये जागरण करते हैं क्या? अभी ट्राई करना, अभी जो बचे हुए दिन हैं टिल सैटरडे, हाँ, और भी 5-6 दिन हैं, तो अगर ये 5-6 दिन एक व्रत ले ले, आपको जो भी लगता है कि मेरे को गुस्सा जल्दी आ जाता है, मैं इरिटेट हो जाती हूँ बहुत जल्दी, मैं हर चीज में छोटी चीज को बहुत बड़ा बना के देखती हूँ, मैं मतलब आई लुक एवरीथिंग इट्स डाउटफुल, या आई फील वेरी अपमान फील करती हूँ, एजिटेटेड फील करती हूँ, एक चीज को उपवास कर सकते हैं, ट्राई करना। क्योंकि हर संडे टॉक में जब आते हैं तो कुछ ना कुछ होमवर्क तो देते ही हैं एवरी संडे टॉक। तो ये उपवास ये हफ्ता करेंगे, हाँ, ये हफ्ता ये उपवास कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। आपके आपके मन बहुत शांत, शुद्ध, लाइट फील करेंगे। कोई भी उपवास करो, आप लाइट फील करेंगे।
और जो देवियों के हाथ में अष्टभुजाधारी अष्ट वो जो वेपन्स दिखाए, दे आर टेलिंग देम दे आर बहुत अच्छे अहिंसक है देवियां, माना नेगेटिविटी नहीं है, लेकिन देवियों ने बहुत सारे असुरों का वध किया है, तो उन पर तो कुछ नहीं बोल रहे हम, वो वध किए हैं तो उल्टा उनको पूजा कर रहे हैं, तो किसकी वध की है? और हाथों में जो दिखाया वो जो अस्त्र शस्त्र है उसका रहस्य क्या है? कोई नहीं रहता ये आठ भुजा वाले, दस शीश वाला रावण को हम मारते हैं लास्ट डे, जलाते हैं, सिर्फ मारना ही नहीं जलाना, मतलब उसका अंश भी ना रह जाए, राख हो जाए, राइट? तो दस शीश वाला रावण भी नहीं है, आठ भुजा वाला कोई शक्ति भी नहीं है। तो वैसे देखा जाए तो अपने अंदर के जो आठवें शक्तियों को जब मैं उजागर करती हूँ, जब जागृत करती हूँ परमात्मा से मेरी शक्ति, मेरी कनेक्शन जोड़कर, तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि अंदर जो दस शीश वाला रावण है, दस शीश वाला रावण माने कौन? काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, छल, कपट, अति निद्रा, अति भोजन, और कौन से है विकार अंदर, और कौन से है? इरिटेट होना, जलना, हाँ, लिस्ट बहुत बड़ा है, स्ट्रेस हो जाना, है ना? तो ये दस शीश वाला रावण नहीं है, एक्चुअली बहुत सारे शीश लगा सकते हैं उनको, इतना बड़ा रावण अंदर है, उनको छोड़ दिया, बाहर के रावण को जलाना शुरू कर दिया हम तो इस बार, हाँ यहाँ पर भी जलाते हैं, लेकिन इस बार अपने अंदर जो सद्गुणों के राम को जगाओ, ताकि जो रावण है अंदर दुर्गुणों का उसको जलावे। तो उसके लिए आठ शक्तियां जब उजागर करते हैं तो दस शीश वाला रावण को हम जला सकते हैं, ठीक है, है ना? हाँ, दस शीश वाला रावण है या बहुत सारे शीश हैं? और शिव बाबा तो यहाँ पर जो रोज के ज्ञान मुरली है उसमें कहते हैं कि दस शीश वाला रावण उसके ऊपर भी एक शीश है, मालूम है आपको? एक्चुअली नॉट टेन हेडेड रावण, 11 हेड्स है, मालूम है आपको कौन सा 11th हेड? गधे का शीश दिखाया ऊपर, रावण को गधे का शीश दिखाया ऊपर, दस शीश के ऊपर। इसका मतलब आपके पास जो भी है, रावण को ऐसे ही दिखाया ना, बहुत अच्छा ज्ञानी था, बहुत ऊंचा ब्राह्मण धर्म का था, बहुत अच्छा शिव भगत था, तपस्वी था, बहुत तपस्या किया, बहुत आराधना की, बहुत नॉलेजेबल था, सर्व वेद शास्त्र उपनिषद सब कुछ पढ़ा था, लेकिन सब कुछ होते हुए भी सबसे ऊंचा हर चीज में, लेकिन हर चीज होते हुए भी आज उनको जला रहे हैं, हर साल बहुत बड़ा बना के, एक फुट बड़ा बना के ही जला रहे हैं, सिर्फ मार ही नहीं रहे हैं लेकिन हम उनको जला भी रहे हैं, राख कर दे रहे हैं। इसका मतलब कितना भी ज्ञानी हो, कितना भी पैसा हो, सोने की लंका बोलते हैं ना, मतलब बहुत अच्छा पराक्रमी था, वीर था, बहुत अच्छा, सब महल माड़ी, सब राज्य, बहुत सोने की लंका, वेद शास्त्र सब अध्ययन किया था, रोज शिव का भगत भक्ति करता था, शिव का भगत था, हर चीज होते हुए भी आज उनको जला रहे हैं, इसका मतलब कुछ तो अवगुण होगा तभी तो उनको जला रहे हैं। सोचने की बात है ना, सोचने की बात है कि इतना होने के बावजूद भी उनको क्यों जला रहे हैं, क्यों जला रहे हैं? एक्चुअली उनके अंदर जो एक विकार था, कौन सा विकार दिखाया? अहंकार था। और पतन किससे हुआ?
सीता जी को मोहने गया हो, विकार वही तो ना, काम विकार। काम विकार जब पैदा हुआ तो ऑटोमेटिकली उनका पतन हो गया। अर्थात जो विकार है मुझे अंदर से जलाने वाले हैं। तो अभी ये 10 दिन ऐसे दिन है कि अंदर के जो विकार है, अंदर के जो वासनाएं है, नेगेटिव वृत्तियां प्रवृत्तियां जो है उसको खत्म करना है। अर्थात 10 शीश वाला रावण जो अंदर है उसको मैं जलाना है। हाँ, कब जला सकती हूँ? मेरे हाथ में 8 शक्तियों का अस्त्र शस्त्र जब है तब मैं जला सकती हूँ, राइट? हाँ, कौन कौन सा अलंकार दिखाए, कौन सा अलंकार दिखाए? हाँ, त्रिशूल भी दिखाया, स्वदर्शन चक्र भी दिखाया, गदा भी दिखाए, और हाँ खड्ग भी दिखाया। हाँ, काली के हाथ में तो सब ऐसे अस्त्र शस्त्र दिखाए कि उनके हाथ में जो है उसका शाइनिंग भी इतना कि लाइटनिंग। हाँ, उनके सर पे जो क्या बोलते हैं उसको, माला कौन सा पहनाए थे? हाँ, काली के मुंड माला। हाँ, और जो असर है उनके पैर के नीचे, वो असर का ऐसा है कि एक बूंद ब्लड नीचे गिरा तो उससे और 1000 असुर पैदा होंगे, तो इसीलिए उनका भी वध हो गया करके कहते हैं कहानी में। ऐसा बात है, इसका मतलब अंदर एक विकार का एक बूंद भी है या अंश भी है तो वह अंश में नहीं जाएगा, वो बहुत बड़ा वंश बन जाता है। परमात्मा के महावाक्य है, कोई भी विकार एक अंश भी है तो वो वंश बन जाता है। इसलिए ये 10 दिन जो है अपने अंदर की जो बुराइयां है, नेगेटिविटी है, हाँ, जो गलत संस्कार है अपने अंदर, कमी कमजोरियां है, यही जो बुराइयां है ये अंश भी है तो वंश बन जाता है और मेरे पतन का वही मार्ग बन जाता है। तो 10 दिन मुझे ऐसे पावरफुल, ऐसे शक्तिशाली संकल्प भी करने हैं, परमात्मा से शक्तियां भी लेनी है और मेरे उपवास भी करना। कौन से उपवास कर रहा है? व्हाट इज द फास्टिंग? कौन सा फास्ट कर रहा है? क्रोध नहीं करना है। हाँ, और हॉल में तो आंसर जल्दी आ जाता है, इधर ओपन में थोड़ा सा सोच रहे हैं। उपवास कौन सा करना है, मतलब छोड़ने की चीजें? बुरे शब्द नहीं बोलने हैं, बुरे शब्द नहीं बोलने हैं, क्रोध नहीं करना है, या मेरा सोच जो है गलत विचार में करती हूँ, या मेरे को ही हीन भावना पैदा होती है कभी कभी, हाँ, इंफीरियर फील करती हूँ या बहुत सुपीरियर अभिमान के भी संकल्प आते हैं, तो कोई भी एक संकल्प उपवास करना है। जागरण करना, इसका मतलब आत्मा जो है हमेशा जागृत अवस्था में हो। जागरण उसके साथ साथ अखंड दीप, अर्थात दीप हमेशा, आत्मा का दिया हमेशा जलता रहे, तब क्या होगा? तब क्या होगा, मैं हमेशा जागृत अवस्था में रह सकती हूँ। नेगेटिविटी जो आ रही है मेरे पास उससे मैं बच के रह सकती हूँ। तो साथ साथ चलता है ये सब, है ना? हाँ, तो रोज गरबा दांडिया या बदकम्मा जो करना है वो सब करो, बहुत अच्छे से करो, सजदज के भी करो, मना नहीं करते, लेकिन उसके साथ साथ परमात्मा ये कहते हैं कि जैसे आप रास कर रहे हैं, डांस, कोई भी डांस फॉर्म कर रहे हैं, क्या होना, हर एक का स्टेप एक दो से मिलना है। अगर मेरा ही स्टेप अलग है तो ठीक लगता है? हाँ, आउट ऑफ ट्रैक है, बाकी सब बहुत अच्छे स्टेप लगा रहे हैं,
जब आगे बढ़ना है, पैर आगे जाना है, कितना आगे जाना है, कितना पीछे जाना है मालूम होना चाहिए ना। तो जीवन में कौन सा रास करना है, ये रास तो 10 दिन ही करेंगे, लेकिन जीवन में कौन सा रास करना है, विच डांस। एक्चुअली परमात्मा कहते हैं संस्कार मिलाने का रास करना है, क्योंकि सब घर में गृहस्थी है ना, सब प्रवृत्ति में रहने वाले, तो प्रवृत्ति में आप सभी के साथ मिलजुल के रहना है, तो उसमें कौन सी बाधा आती है, मिलके नहीं रह पाते, इसीलिए कि मेरा ही चलना चाहिए, सोचते हैं ना, मेरा ही चलना है, मेरा ही डोमिनेटिंग नेचर हो, मैं जो बोलू आपको ही वही करना है। तो जब संस्कार ऐसे अकड़ के रखते हैं, अकड़ के रहना किसका संस्कार है, कौन अकड़ के रहता, हाँ मुर्दा स्टिफ हो जाते हैं या नहीं बॉडी। तो परमात्मा कहते हैं जो संस्कार ऐसे अकड़ के रखते हैं, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, सरलता नहीं है जीवन में, एक दूसरों के साथ नहीं मिलके रहते हैं, यही तो शक्ति है यूज करना है अपने जीवन में, है या नहीं। हाँ अगर ऐसा है तो फिर हम जीवन ही जीने रहे हैं, मुर्दे जैसे रह रहे हैं। जीना है या मुर्दे जैसे रहे तो भी चलेगा, जीना है ना, हर पल को एंजॉय करना है जीवन में। तो किसके साथ भी हो, घर में या ऑफिस में जाते किसके साथ भी हो, ऐसे नहीं कि मेरा संस्कार ऐसा है अकड़ के ही रहती हूँ, मैं जो बोलू ऐसे ही चले, मैं तो चल रही हूँ लेकिन आप भी ऐसे ही चलना, ये कहाँ से ये बात। हाँ मैं जैसे बोलू आपको भी चलना है, नहीं। तो परमात्मा रास का परिभाषा ऐसे कहते हैं कि आप अपने संस्कारों को इतना फ्लेक्सिबल, इतना सरल बनाओ तो सभी के साथ चल पाओ, कैसे, खुशी से, बहुत अच्छी तरीके से, बहुत हंसते हुए, मन में कोई भाव ना हो नेगेटिविटी, उसके अलावा मैं जीऊं, तो उसके लिए चाहिए अंदर फ्लेक्सिबिलिटी, सरलता चाहिए, ये सब शक्तियां है, एक्चुअली डिवाइन पावर्स है, 8 शक्तियों में बहुत सारे शक्तियां समाये हुए हैं। जैसे परमात्मा कहते हैं 8 शक्तियां है, निर्णय शक्ति, परखने की शक्ति, सहन करने की शक्ति, समाने की शक्ति, सहयोग करने की शक्ति, हाँ जो भी परिस्थितियां आए उसको फेस करने के लिए जो शक्ति चाहिए, संकीर्ण शक्ति है, ये 8 शक्तियां हैं वैसे, लेकिन उसके साथ साथ निर्भयता का भी गुण चाहिए, ये भी शक्ति है, शांति की भी शक्ति है, शांति गुण नहीं है सिर्फ, ये मेरी शक्ति बन जाए, निर्भयता गुण नहीं है ये शक्ति बन जाए, प्यार जो है सिर्फ गुण नहीं हो ये मेरी शक्ति बन जाए, वो पहचान बन जाए मेरा, तो वो एक्चुअल फेस्टिवल होता है। जैसे देवियों का महत्व, ये सब तो आपको आप जानते हैं कहानी में का क्या है, महिषासुर कौन है, महिष्मना क्या है, महिष्मना मीनिंग क्या है, महिषासुर में महिष क्या है, भैंस, महिष्मना भैंस, महिषासुर माना द वन हु हैज दैट भैंस बुद्धि, भैंस बुद्धि क्या है, भैंस कहता कैसे रहता, बुफेलो, हाँ कैसे रहता, मंद बुद्धि है ना, कुछ समझ में नहीं आता है ना। तो महिषासुर का मतलब हमारे अंदर भी है महिषासुर, हर एक के अंदर, सिर्फ दुर्गा देवी जो है सिर्फ महिषासुर का वध किया यही नहीं है, हर एक के अंदर जो महिष है, भैंस बुद्धि है, मंद बुद्धि है, जो सही और गलत का परख नहीं हो रहा है उसको खलास करना वो दशहरा है,
तो अंदर जो भैंस बैठा हुआ है, है? हाँ? सभी के अंदर है। अब हाँ बोलो या नहीं बोलो, है मंद बुद्धि, इसीलिए कि हम हर चीज के लिए डिबेट करते हैं। हाँ? हाँ, अच्छी डिबेट करना मैं उसके लिए मना नहीं कर रही हूँ, कुछ अच्छे चीजों के लिए भी हम कहते क्यों ऐसे करना है, और बोले तो उसका सेंसिटिविटी भी समझ में नहीं आता वो मंद बुद्धि है या नहीं, महिषासुर है या नहीं। तो अपने अंदर की महिष को, महिषासुर को वध करना है। हाँ, इसलिए हाथ में स्वदर्शन चक्र दिखाया, उसको भक्ति में सुदर्शन चक्र भी कहते हैं। सुदर्शन मतलब सुमना अच्छा, तो अच्छा दर्शन करना, मेरे अंदर जो अच्छाई है उसको देखना और दूसरों के अंदर भी जो अच्छाई है उसको दर्शन करना, वो सुदर्शन चक्र है। इसलिए कृष्ण के हाथ में भी दिखाया, उसके साथ साथ विष्णु के हाथ में भी दिखाया, अर्थात सुदर्शन। हाँ, इसको ही शिव बाबा कहते हैं स्वदर्शन चक्रधारी बनो, अच्छा देखो, आपका जो पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर है सब अच्छाई का, वही देखो, राइट। और जप माला भी दिखाते हैं, कौन सा जप करना है, कौन सा जप करना है, जप करते हैं ना ये 10 दिन जप करने वाले भी रहते हैं। हाँ, देवी उपासक जो होते हैं जप करते हैं, ओम नमः शिवाय का जप कहते हैं, या गायत्री का जप करते हैं, या दुर्गा का जप करते हैं। तो जप माना हमेशा अंदर वही चिंतन चलता रहे, सिर्फ मुंह से बोलने की बात नहीं है, अंदर जो अच्छाई का चिंतन हमेशा चलता रहे वही जाप है। और स्पेशली ये 9 दिनों में पहले 3 दिन किसकी उपासना करते हैं, सब करते होंगे ना, नहीं साइलेंट क्यों है आज। फर्स्ट 3 डेज दुर्गा माँ की उपासना करते हैं। हाँ, दुर्गुण नाशनी, जो दुर्गा माँ अर्थात मेरे अंदर की जो दुर्गुण है उसको निकालने के लिए परमात्मा शिव से शक्ति लेती हूँ। और दूसरा 3 दिन 4th, 5th, 6th डेज किसकी उपासना करते हैं, किसकी उपासना करते हैं, महालक्ष्मी की उपासना करते हैं। मतलब ज्ञान धन अर्जन करने के लिए दुर्गुणों को अंदर से निकालना, तब ज्ञान धन को हम धारण कर सकते हैं। धन की देवी महालक्ष्मी, तो लक्ष्मी माना सिर्फ स्थूल धन की बात नहीं है, लेकिन जो ज्ञान धन का अर्जन करने के लिए मन को बहुत शुद्ध पवित्र दुर्गुणों को दूर करने के शक्ति चाहिए, तभी अंदर ज्ञान बैठ सकता है। और तीसरा 3 दिन किसकी उपासना होती है, माँ सरस्वती के। जब ज्ञान का भी अर्जन हो गया अर्थात सद्गुणों से, सत लक्षणों से, लक्ष्मी माना सत लक्षण वाली, सो सुलक्षणों से भरपूर जब लक्ष्मी बनती हूं मैं, तभी अंदर जो ज्ञान है वो टिका रहता है। सरस्वती माना विद्या की देवी, ज्ञान की देवी, अर्थात ज्ञान मुझे धारण करना है तो अच्छे लक्षण धारण करना है, उसके पहले अपने अंदर के दुर्गुणों को भगावे, तब दुर्गा भी मैं ही बन सकती हूँ, लक्ष्मी ही मैं भी बन सकती हूँ, और मैं ही माँ सरस्वती। तो ये सब जो है हम जो कर रहे हैं, भले बहुत अच्छा करो, 10 दिन सेलिब्रेट करो, लेकिन उसके साथ साथ थोड़ा सा कॉन्शियसनेस में चेंज लाना है, क्यों कर रहे हो जो कर रहे हो, अगर उसको सही ढंग से मैं करूँ तो उसका फल बहुत अच्छा रहेगा। तो यही डिवाइन पावर्स को इन्वोक करना है, तब मैं इतना सशक्त बन जाती हूँ कि कोई भी परिस्थिति मेरे सामने आए मैं बहुत अच्छे से फेस कर सकती हूँ। ठीक है, तो थोड़ा समय अभी योग में बैठेंगे, तो योग में एक गीत प्ले होगा, वो जैसे कि कमेंट्री ही है, तो सब जो लिरिक्स है, लाइंस है, उसमें खो जाए,
हाँ, सभी को समझ में आ जाता है मैं शक्ति हूँ, तो क्या क्या शक्तियां मुझे इन्वोक करना है मेरे अंदर। हाँ, जो आठ शक्तियां हमने बताया तो आठों शक्तियों के बारे में है, तो आठों शक्तियों को कैसे मेरे अंदर इन्वोक करना है वो अभी गीत के द्वारा हम योग भी करेंगे। ठीक है, तो अभी मैं ही एक देवी हूँ, आई एम अ डिवाइन पावर, उसी कॉन्शियसनेस में हम बैठेंगे तो आत्मा को देखो, आत्मा कहाँ पर है, कैसे है आत्मा कहाँ पर? हाँ, प्रकृति के बीच में है, बहुत छोटा सा एक सितारा है, लाइटनिंग मीन स्टार विच इज वेरी ब्राइट वेरी लाइट, और परमात्मा शिव पिता से मैं शक्ति ले रही हूँ, ये शक्तियाँ पूरे मेरे अंदर समा रही हूँ, इसी कॉन्शियसनेस में अभी बैठेंगे। ठीक है, तो सभी शांति से बैठेंगे, बातें कोई नहीं करे, सब शांति से बैठ जाए।
प्रकार तू ये स्मृति तू शक्ति है जो सबको तारे जो भी अपने जीवन से है हारे सहयोग की शक्ति जगा तू दुखी यारे है तुमको पुकारी ये समय महापरिवर्तन का अष्ट शक्ति को भीतर जगा विकास तो यही पूरा हफ्ता यही स्मृति में रहना है कि मैं कौन हूँ शिव शक्ति स्वरूपा। तो अभी तक जो शक्तियाँ सुनी और जो गुण सुना ये सब अपने जीवन में लाना यही हम आज यहाँ से लेके जाएंगे। और एक दूसरी बात कि बतकम्मा भी मना रहे हैं यहाँ तो तेलुगु में बतकम्मा माना बतको माना लाइफ जीवन तो जीवन देने वाली माँ। और जो डांस में हम सब फूलों को पत्तों को सजाते हैं बतकम्मा तो उसमें भी यही हमको सिखाया कि प्रकृति के साथ मिलके रहना। जो ये 9 दिन जो प्रसाद चढ़ाते हैं बतकम्मा के लिए वो भी जैसे हमको याद दिलाते हैं कि जीवन प्रकृति के साथ मिला के कैसे चलना क्योंकि आज प्रकृति को ओवर यूज कर दिया ना तो फिर प्रकृति के साथ मिलके रहने का ये प्रतीक है बतकम्मा। तो इसी सही रीति से आप सब ये 9 दिन और दशहरा 10 दिनों करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि और अच्छा स्वास्थ्य विजय हर चीज आपको प्राप्त हो जाए। थैंक यू वेरी मच। ओम शांति। ओम शांति। सो थैंक्स अ लॉट फॉर दिस सिस्टर वेरी एनलाइटनिंग स्पीच एंड द अंडरस्टैंडिंग ऑफ रियल नवरात्रि सेलिब्रेशंस। वाज दैट सो? कैन आई हैव अ रेज ऑफ हैंड्स इफ यू अग्री। थैंक यू सो मच। फॉलोड बाय मधुकम्मा एंड डांडिया डांस। And these festivities go on until next Saturday, that is when the Dashera, followed by on Sunday, we'll have a regular Sunday evening talk. The details would be shared to your email address if that's registered. And so see you again soon. Every evening until Saturday, 6:30 to 8, this is still there. We have our Devi Deity here and the Aarti happens. And Sunday would be our regular Sunday evening talk. Thank you all.